आज हम जानेंगे पक्षियों के बारे में 5 अमेजिंग फैक्ट्स। प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल। नंबर 1, क्या आप जानते हैं पक्षियों के कान उसके पंखों के नीचे छिपे होते हैं। नंबर 2, क्या आप जानते हैं पक्षियों में केवल तोता ही ऐसा पक्षी है जो जम्हाई लेता है। नंबर 3, क्या आप जानते हैं काली मैना प्रतिदिन 30 ग्राम कीड़े खा सकती है। नंबर 4, क्या आप जानते हैं उल्लू अपना शिकार नोचकर नहीं खाता बल्कि पूरा निगल जाता है। नंबर 5, क्या आप जानते हैं टिटहरी अपना पैर ऊपर करके सोती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल।